बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल वर्ल्ड फ्लावर फ्रेंड्स। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही कोई खूबसूरत और बहुत ही कोई लेटेस्ट तरह के डिज़ाइंस और आइडियाज़ लेकर आई हूँ। बहुत ही कोई प्यारे और ख़ूबसूरत तरह के फ्लावर डेकोरेशंस हैं। फ्रेश फ्लावर डेकोरेशंस भी मिलेंगे आप लोगों को इस पूरी वीडियो में, और आर्टिफिशियल भी, दोनों तरह के फ्लावर अरेंजमेंट्स आप लोगों को इस पूरी वीडियो में मिलेंगे। इसलिए काइंडली मेरी वीडियो को पूरा और लास्ट तक ज़रूर देखें, एंड मेरी वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ भी शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी इन खूबसूरत से फ्लावर अरेंजमेंट डिज़ाइन से फ़ायदा उठा सकें। ये किसी ओकेजन वगैरह पर आप लोग ऐसे फ्लावर डेकोरेशंस कर सकते हैं, बहुत ही कोई यूनिक और डिसेंट लगते हैं। जो कि होप दैट यू ऑल आर एंजॉइंग दिस वीडियो को पूरा और लास्ट तक ज़रूर देखें काइंडली, एंड मेरी वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर ज़रूर करें। एंड हमारे चैनल का मकसद आप लोगों को सिर्फ़ और सिर्फ आइडियाज़ देना है, एंड आई होप कि इन आइडियाज़ से आप लोग भरपूर तरीके से फ़ायदा ज़रूर उठाएंगे। एंड काइंडली आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो में आप लोग क्या देखना चाहेंगे, क्या देखना पसंद करेंगे। इंशाल्लाह आप लोगों के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो में वही लेकर आऊँगी जो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। And as usual, you know that the fresh flowers refreshes our mind, then you do the any activity with it. एंड फ्रेंड्स ये देखिए, ये भी कितना कोई खूबसूरत तरह का डिज़ाइन है, बहुत ही कोई यूनिक लग रहा है। आई होप कि आप लोगों को भी अच्छा लग रहा होगा। वीडियो को पूरा और लास्ट तक ज़रूर देखें। एंड फ्रेंड्स, watch my full video, then you get the very unique ideas about these beautiful type of flower arrangements. And friends, never forget to subscribe my channel, like my video, and comment on my video, and share my video, and press the bell icon to get the notifications on. When you press the bell icon, then you get my all videos notifications on. And if you're a new subscriber in our channel, then visit our channel now. Our channel provides very beautiful and most adorable and elegant ideas about beautiful type of flower decorations. There are many types of flower decorations. There are fresh flower decorations, artificial flower decorations, dry flower decorations, paper flower decorations, and many other different and pretty gorgeous varieties of flower arrangements collection in our channel. Then visit our channel now. Thanks.